भारती शर्मा जी कहाँ के रहने वाले रंजीत नगर पटियाला से ये लड़की ने जो सोसाइड किया मामला क्या है मामला जी ऐसे है मेरे जेठ जेठ हैं उन्होंने हमारे ऊपर केस कर रखा है जी लड़ाई झगड़े का उन्होंने हमें मेंटली तौर पे बहुत ज्यादा परेशान किया हुआ है उन्होंने इसके पति को भी जान से मारने की लाते तो वगैरह तोड़ने की और इसके इंटरकास्ट मैरिज पर ऑब्जेक्शन उठा के बहुत ज्यादा परेशान कर रखा है जिसके कारण इसको दिमागी तौर पे बहुत ज्यादा दिक्कतें आ रही थी बदनामियाँ कर रहे हैं लोगों में कुछ कुछ अफवाहें फैलाते हैं कुछ कुछ बोलते हैं जिसके कारण इसको बहुत ज्यादा दिमागी तौर तौर परेशानी भुगतनी पड़ रही थी और हाँ जी और थोड़ा हस्बैंड वाइफ में भी इसी केस को चलते कहा सुननी चल रही थी मारपीट भी एक आधी बार हुई है जिस कारण अब कल परसों भी हमारे पास आए थी हम लेके आए थे उसको हम जाकर छोड़ गए थे इनकी आपस में जो भी हुई होगी हमें नहीं, नहीं, नहीं पता हाँ हमें नहीं पता इस असलियत क्या है क्या नहीं है भाई मेन तो इसका सबसे ज्यादा यही है ये दिमागी तौर पे बहुत ज्यादा परेशान थी उम्र की नाम क्या है? इसकी उम्र जी तेईस साल होगी और इसकी ग्यारह दस महीने की बेटी है शादी को कितने साल हो गए दो साल हो गए जी शादी को इसकी जब से हाँ जी मतलब प्रेगनेंसी में भी तमन्ना मौदगिल जी बनी सिद्धू और जल से प्रेग, प्रेगनेंसी में भी उन्होंने बहुत ज्यादा परेशान किया था इसका मोबाइल तोड़ के उन्होंने रख लिया था मैं अकेली थी हां जी। मैं मेरे हस्बैंड थे नहीं घर पे पीछे से उन्होंने इसको बाथरूम में बंद किया मेरे को कमरे में बंद किया गाली ब्लाउज की हस्बैंड को मारने की धमकियां भी दी मतलब उन्होंने शुरू से ही हमें बहुत ज्यादा लड़की ने इतना बड़ा स्टेप उठा लिया हाँ जी क्योंकि वो हमने इस केस के चलते उनको यहाँ तक कहा था कि हम मेरी सास ने भी ये कहा कि मैं पैरों के हाथ भी लगा दूंगी आप लोग समझौता कर लो भी हमारा जवाही बीच में इन्वोल्वमेंट आ रही है नाम दे रखा है जिससे वो मान नहीं रहे थे कितने लोगों के पर्चा दर्ज हुआ था उन्होंने तो रखा है और हाँ जी उन्होंने ये नहीं सोचा कि हमारे छोटे बच्चे इसकी भी छोटी बेटी है मेरा भी छोटा बेटा है तेरह साल का है पेपर चल रहे हैं और हमें डेढ़ सौ साल हो गया हम दर दर भटक रहे हैं हमें सुख के साथ नहीं, नहीं कभी नहीं नहीं डाली आपने नहीं डाली आपने दरखास्त ऐसा ये के हमें इनकी जो की नॉलेज ही नहीं थी और जब हमारे मतलब उन्होंने ज्यादा परेशान किया एक दिन इन्होंने गुस्से में आके उन्होंने रात को आके पहले हमारे घर पे हंगामा किया जिसके चलते इनको दिमाग काम से आए थे मेरे को और मेरी माता को गाली गलोज करके गए सास को अभी कैसे की कार्रवाई की मांग करते हो आप

ਕਿਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਘੁਟਮਾਰ ਹੋ ਗਈ ਉਹਦਾ ਕੇਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਕੇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਨਾਮ ਪਾਇਆ ਕੁੜੀ ਦੀ ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ 23 ਸਾਲ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਨਾਮ ਮੋਤਗਲਾਈ ਨਾਮ ਕੁੜੀ ਦਾ ਤੇ ਬੱਚੇ ਕਿੰਨੇ ਹੈ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿੰਨੇ ਦਰਦੀ ਹੈ ਉਹ 10 ਕਿ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵਜੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਜੀ ਨੇ ਫਾਲ ਆ ਲਿਆ ਤਾਂ ਸਵੇਰੇ ਜੀ ਫੋਨ ਆਇਆ ਜੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ ਇਹਦੇ ਜੇਡ ਦਾ ਫੋਨ ਜੀ ਜੇਡ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹਦੇ ਜੇਡ ਬੁਲੇ ਕੁੜੀ ਨਾਲਤੀ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਕੱਲ ਛੱਡ ਕੇ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਪਲੀ ਛੱਡ ਕੇ ਗਿਆ ਕੱਲ ਰਾਤੀ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਇਦਾਂ ਨਾ ਨਾ ਰਾਤੀ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੋਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਕਾਰਵਾਈ ਤਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹਨੇ ਟੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਰੱਖਿਆ ਮੇਰੇ ਦੋਨੇ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੀ ਜਾਵੇ ਜੀ ਜੋਇਨ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰਨ ਦੀਆਂ ਧਮਕੀਆਂ ਹਾਂ ਜਵਾਈ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰਨੀ ਬਹੁਤ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੱਤੀ ਆਈ ਭਾਈ ਜੀ ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰਾਈ ਮਸੀਂ ਮਤਲਬ ਪੰਡਤ ਐ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਤੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਤੀ ਲੈ ਕੇ ਨਾਮ ਦੇ ਦੀ ਹੈ ਨਾ ਨਾਮ ਦੇ ਰੈਂਟਰ ਕਰ ਮਾਰ ਜੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ